इसी वजह से दुनिया के सबसे अमीर इंसान अनंत अंबानी का हर जगह मजाक उड़ाया जाता है। दरअसल दोस्तों, आज अंबानी परिवार के इकलौते बेटे अनंत अंबानी की वेडिंग एनिवर्सरी होती है, पर गलती से अनंत अंबानी अपनी पत्नी के लिए गिफ्ट लाना भूल जाते हैं, जिसके बाद ये जल्दी से इस लड़की के पास आ जाते हैं और इसके अकाउंट में 5 लाख रुपए ट्रांसफर करके बोलते हैं, जल्दी से तुम मेरी पत्नी के लिए एक ऐसी चीज बना जिसे देखकर उसके तो होश ही उड़ जाए, और अगर तुमने ऐसा कर दिया तो बाद में तुम्हें इनके भी डबल पैसे दे दूंगा। जिसके बाद ये लड़की भी जी जान से अपने काम में लग जाती है। तो दोस्तों, क्या ये लड़की उस चीज को बना पाएगी? फिर नहीं, पर ये देखने से पहले दोस्तों, रिश्ते बस दिखावे के होते हैं। आपका पेट तो एक बाप ही भरता है। तो आज अपने प्यारे पापा के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जिसको ये सिर्फ एक मजाक लगा, कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ उस बेचारे बाप के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना लास्ट में। तो इस लड़की ने कितनी कमाल की सैंडल बना दी।